ओके सो बॉक्स खोल लेते हैं। बहुत ही ऐसे सिंपल सा है, सीधा सीधा यहाँ पे हमें सामान मिल जाता है जो कि है हमारा यहाँ पे वैक्यूम क्लीनर। एक हमें यहाँ पे आपकी मैनुअल जो है वो कंपनी की तरफ से मिल जाती है। बाकी सारी की सारी चीजें मैं आपको समझा ही रहा हूँ तो आपको इजीली समझ आने वाला है। द बेस्ट पार्ट अबाउट दिस, 5 मीटर लंबी कॉर्ड जो है वो आपको यहाँ पे मिलती है। 5 मीटर ऑलमोस्ट आपका 3.3 हो गया, 18 फीट के आसपास तक की कॉर्ड जो है वो आपको मिल जाती है। तो भाई इस चीज से आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली कि कॉर्ड छोटी पड़ रही है, हम पहुंच नहीं पा रहे हैं। तो 5 मीटर की कॉर्ड यहाँ पे कंपनी ने दी है, ये चीज मुझे काफी ज्यादा बढ़िया लगी। ओके सो अगर मैं यहाँ पे इसके लुक की बात करूं तो भाई आप यहाँ पे इसकी लुक देख सकते हो, कितनी खतरनाक लुक है।